वेलकम टू माय ब्लॉग चैनल एंड अभी बना रहा हूँ उसका तैयार कर रहा हूँ मुझे हो सकती है खांसी और सर्दी खाऊं। और डिस्क्लेमर, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना। मुझे सर्दी और खांसी जुकाम भर गया है, तो इसके लिए मैं भी यूट्यूब पर एक वीडियो देखा हूँ अनुष्का, जो घरेलू अनुष्का है। मैं उससे अनुष्का को बनाऊंगा बढ़िया। और मैं जाता हूँ सबसे पहले ना। ठीक है, ये मेरा जो फेस वॉश है डिवियर मेन ऑल इन वन, यही वाला यूज करता हूँ और बहुत बड़ी इसका क्वालिटी। अगर आप कभी परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल चेक करके चेकआउट करके ले सकते हैं। एंड मैं शुरू से इसको ही यूज कर रहा हूँ और इसका फीडबैक अगर आप भी यूज करना चाहते हैं तो यूज कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक करके ले सकते हैं। सुबह के बज रहे 8:30 और मैं जा रहा हूँ थोड़ा शॉप दुकान में सामान वगैरह लगा एंड थोड़ा दूध का तैयार करना आ जा रहा हूँ। कैसी लगी मेरी मजाक? तो हे गाइस, अनुष्का के लिए फर्स्ट सामान मिल चुका है, दूध हमारे पास। ब्लॉग बनाओ क्या भाई? छोटा मोटा ब्लॉग बनाओ क्या भाई? छोटा मोटा ब्लॉग बनाते हैं भाई। मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। लौंग और हल्दी तो रूप है। 10 पहले का था, बाकी 25 इधर हुआ। 25 नहीं हुआ, इसका हो गया 35। कैसे? 29 रुपये हो गया दूध। बेशरम आदमी, तुम्हारे बाप का पैसा है। 30 इधर और 10 उधर, 45। अपनी सारी अनुष्का के दवाई सवाल ले लिया और जा रहा है अनुष्का बनाएंगे 5 मिनट बार बना पी लेंगे। अभी हमारे चाचू वहाँ पे का चाचू कुछ बनेगा। अनुष्का बनाएगा चाचा, सर्दी खांसी हो गया। जिसका बनाएगा चलिए आपको भी देगा, हमारे 10 बजे थोड़े बना के रखेंगे, थोड़ा सा पी के रख देंगे। हाँ। तो कुछ चाचा के लिए रख देना है, अनुष्का बना के आएंगे मेरे रूम, अभी बना के रख देंगे। चाचा भी पी लेंगे, हम भी पी लेंगे, बाट के खाना जा रहा हूँ। एक आइए भाई, क्या इसके करता हूँ ये ओपन हो गया। अब दूध को चढ़ा देता हूँ इसमें। तो दूध को हमने डाल दिया इसमें, और इसमें डालना है लौंग और काला। ये मेरी काली मिर्च, बोल नहीं पा रहा, मेरे नाक मुँह सब जाम है। मैं ले लिया और गोलकी भी डाल दिया। उसको कूटने के लिए हमने रोटी पकाने वाली बेलन को उपयोग किया हूँ। बारीकी हो गया, थोड़ा और बारीकी कर देता हूँ। तो देख सकते हैं ये मेरा रेडी हो चुकी है और मैं इसको डाल देता हूँ। चलाने के लिए हम चाकू का उपयोग करेंगे। आधी चम्मच हल्दी ले लिया हूँ, आधी चम्मच डाल देता हूँ, ऐसे ही चला देता हूँ। आधी को थोड़ा सा कूच देता हूँ, सॉरी। हमने पूरी चीज डाल दिया। अब लास्ट में गुड़ डालने का था तो गुड़ भी डाल देता हूँ। अभी हो रही है धीरे धीरे, सोलो आंच करके दी बना रहा हूँ। ये रही गुड़ जो मैं रोज खाता हूँ। तो इसको इतना सुख बच गया तो क्यों बचाओ, इसे भी डाल देता हूँ। जाओ तू भी चला जा। उबाल देख सकते आ रही पूरी। बर्दाश्त छाड़ के पी रहा था, बट मैं छाड़ के नहीं पीऊंगा, मैं इसी को ऐसा ही पीऊंगा, क्योंकि जो इसने डाला हो ना तो सब खाने पीने वाला चीज है। तो मैं उसको भी चिवा जाऊंगा तो अच्छा काम करेगा। मैं चाचा के लिए रख देता हूँ और एक मेरा भैया, इतना मैं पी लेता हूँ, तो चाचा भैया के लिए मैं पी के बताता हूँ। ये मेरी आ चुकी है एंड मैं इसको पी के बताते हैं। गाइस, पूरी मेरी नाक में पूरी जाम हो चुकी है और समझ में नहीं आया कैसी लगता है। अच्छी लगी। तो अंत में मैं यही बोलना चाहता हूँ, अगर आप लोग भी स्टूडेंट हैं मेरे तरह
तो आप लोग भी यूज कर सकते हैं। अभी ठंडी की मौसम चल रहा है और सर्दी खांसी हर एक आदमी को भरा हुआ है, तो अंग्रेजी दवा ना लेकर ये हमारे घरेलू दवा का उपयोग करें, बहुत बढ़िया इसका असर है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मुझे जैसे गरीब भाई को सपोर्ट करो यार, आप लोग का सपोर्ट का जरूरत है। लेना है आधे किलो दूध लेने के 3 खुराक ले लो, बहुत बढ़िया हो जाए। जय हिंद, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, बाय।